अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट आदिल और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए एक और बहुत ही मशहूर कंपनी का कंप्रेसर जिसका दोस्तों मॉडल नंबर है KCM 514CAL का मुकम्मल डेटा लेके आया हूं, जिसमें दोस्तों आपको बताया जाएगा इसके पावर वाट क्या होंगे, इसके BTU क्या होंगे, ये कितने एम्पेयर लेगा, इसके साथ कौन से साइज़ की रिले लगेगी, इसके साथ कौन से साइज़ का वो लोड लगेगा, इसकी HP क्या होगी, इसकी वोल्टेज रेंज क्या होगी, ये किन यूनिटों में लगाया जाएगा और इसके साथ किस साइज़ की केबलरी का यूज़ किया जाएगा। तो मुकम्मल डेटा दोस्तों मैं आपको A to Z बताऊंगा ताकि दोस्तों आपको हर चीज़ की क्लियरली समझ आ जाए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो पर न्यू हैं या इस चैनल पर न्यू हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब लिखो मिलेगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और साथ दोस्तों बेल आइकन भी होगा, आपने उसको भी प्रेस कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों, मेरी जो भी न्यू वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर है KCM 514CAL। ये दोस्तों इसका मॉडल नंबर है इस कंप्रेसर का। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसकी रेफ्रिजरेंट की तो वो दोस्तों आप इसमें R134A और R404A रेफ्रिजरेंट इसमें चार्ज कर सकते हैं। दोनों गैसेस दोस्तों कंपनी इसको रिकमेंड कर रही है कि आप इस कंप्रेसर में दोनों गैसेस चार्ज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये हाई बैक प्रेशर और कमर्शियल बैक प्रेशर दोनों के लिए दोनों यूनिटों में आप इनको लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके वज़न की, वेट की, तो वो दोस्तों इसका 32.5 kg इसका वज़न बनता है, जो कि दोस्तों काफ़ी जो है ज़्यादा वज़न है। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके पावर वाट की तो वो दोस्तों इसके बनते हैं 1840 के दोस्तों पावर वाट बनते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके BTU की तो वो दोस्तों इसके बनते हैं 12,000 BTU। ठीक हो गया। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसकी HP की, इसकी हर्स पावर की, तो वो दोस्तों इसकी बनती है 13/4 HP। ठीक है, मतलब दोस्तों आप इसको कह सकते हैं 13/4 HP का कंप्रेसर। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए नेक्स्ट एम्पेयर की तो ये दोस्तों आपका करंट कितना लेगा, तो ये दोस्तों आप जब मशीन को चलाएंगे रनिंग हालत में ये दोस्तों आपके 8.7 एम्पेयर आपके ले सकता है। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके LRA की तो वो दोस्तों इसके बनते हैं 72। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अगर बात की जाए कंप्रेसर ऑयल की तो वो दोस्तों आप इसमें चार्ज कर सकते हैं 1330 cc। ठीक है, अगर आपको दोस्तों नहीं पता cc कितना होता है तो आप जहाँ से रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग का सामान मिलता है वहाँ से आपको एक बोतल मिल जाती है जिसके ऊपर दोस्तों cc लिखा होता है कि आप इतने cc तेल डालकर उसको आप कंप्रेसर में आसानी से चार्ज कर सकते हैं। ठीक हो गया। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके वोल्टेज रेंज की तो वो दोस्तों इसकी बनती है 180 to 260। मतलब दोस्तों आपके पास 180 से 260 में कोई भी वोल्टेज आ रहे हैं तो आप इस कंप्रेसर को उन वोल्टेज पर रन कर सकते हैं आसानी के साथ। ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके कूलिंग टाइप की तो ये दोस्तों फोर्स कन्वेक्शन टाइप का कंप्रेसर है, इसके साथ आपने फैन का यूज़ लाजमी करना है। ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके मोटर टाइप की तो वो दोस्तों इसकी बनती है CSCR। मतलब दोस्तों कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर रन। मतलब दोस्तों यहाँ पर ये है कि इसके साथ स्टार्टिंग और रनिंग कैपेसिटर दोनों का यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों बात कर लेते हैं कैपेसिटर के ऊपर। अगर आप दोस्तों इसके साथ स्टार्टिंग कैपेसिटर का यूज़ कर रहे हैं तो वो दोस्तों होना चाहिए 150 से लेकर 200 MFT। ठीक है। उसके बाद दोस्तों रनिंग कैपेसिटर की बात की जाए तो वो आप 45 UF का इसके साथ अटैच कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके पोटेंशियल रिले की तो इसके साथ आप पोटेंशियल रिले का यूज़ करेंगे जिसका दोस्तों मॉडल नंबर है AC85001। ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए ओवरलोड प्रोटेक्टर की तो वो दोस्तों आप इसके साथ इंटरनल लगा सकते हैं कोई भी। ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए वाटर कूलर की, अगर आप इसको वाटर कूलर में लगाने जा रहे हैं इस कंप्रेसर को तो वो दोस्तों होना चाहिए 200 लीटर पर हावर। ठीक है, 200 लीटर पर हावर चलने वाला ये वाटर कूलर होना चाहिए, तो उसमें आप इस कंप्रेसर को आसानी के साथ लगा सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों आप बड़े में अगर आप लगाएंगे तो उसमें जो है कूलिंग कैपेसिटी कम बढ़ जाएगी। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए सॉफ्टी आइसक्रीम मशीन में अगर आप इस कंप्रेसर को लगाने जा रहे हैं तो वो दोस्तों होनी चाहिए 15 से 20 लीटर की होनी चाहिए। ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए केबलरी डेटा की तो अगर आप इसको वाटर कूलर में लगाने जा रहे हैं तो वो दोस्तों इसमें जो केबलरी का साइज़ होगा इंचेस में वो 0.0
6'4" होना चाहिए और उसकी जो हाइट होगी वो 29 इंच होगी और इसमें 2 कैबलरियों का यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए, अगर आप इसको आइसक्रीम मशीन में लगाने जा रहे हैं इस कंप्रेसर को, तो उसमें दोस्तों जो कैबलरी का यूज़ किया जाएगा वो 0.060 इंच और उसकी जो हाइट होगी वो 6 फीट और 2 कैबलरियों का यूज़ किया जाएगा। तो ये था दोस्तों इस कंप्रेसर का, इस मॉडल का मुकम्मल डेटा जो कि मैंने दोस्तों आपके साथ शेयर किया A to Z। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों किसी किस्म के सवाल हो तो आप नीचे कमेंट कर दिया करें, इंशाल्लाह आपको जवाब उसका दिया जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों इस तरह की नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।